ऐसे मनाई जाती है हमारे गांव में होली, और बहुत ही अच्छी लगती है। मतलब बहुत लोग मिलते हैं। और ये जो नारियल बनाती है ना बहनें अपने भाइयों के लिए, वो नारियल है जो वहाँ रख रही है, और वो ये ले लेके भाग रहे हैं। रेटे पटकी पटकी पड़ो और कहीं मिल रहे। देखो यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं होली, इनको देखो। ये तो फौजी की ड्रेस पहन ली इसकी, और मानिन रायन देखो पानी कितना गीला कर रखा है, इसमें फुग्गे भर रखे हैं। ऐसे कोई होली खेलता है? ये देखो देखो इनके ऊपर छाट दिए। देखो ये अच्छा मामा अब नहीं खेलनी होली, होली खेलनी और खेलनी तो और गिला होगा, तू पहना रहेगी कपड़े, ये खोलना पड़ेगा तो फिर गीला वापस हो जाएगा। तू थोड़ा बच्चा ने का तो गीला गिला रहे। एक दूसरा को फोड़ दो ना, इन्हें करे नहीं आलू आली करा थोड़ी खिलाओ वाली मत कर यार, थोड़ी किसका साड़ी दो पे नाम है भाई नहीं ए बड़ा नहीं ओ बाबू थोड़ी थोड़ा अबे नहीं घणी घणी अब रो लागी बगी मैं तो थोड़ी की साड़ी दी काम लो कर लो इने उनकी मम्मी ने